यस, आज इंग्लिश में हम लोग साउंड ई के वर्ड याद करेंगे। साउंड ऑफ ई। चलिए मेरे साथ आप लोग साउंड ई का वर्ड बोलेंगे। RED रेड, RED रेड, BED बैड, HEN हैन, PEN पैन, MEN मैन, DEN डेन। ये साउंड ई के वर्ड आप लोग लर्न कीजिएगा। यस, थैंक यू।